आज जैसे कुछ पीछे छूट गया, जैसे कोई अपना रुक रुक के अलविदा कह रहा हो। दिल के किसी कोने में एक एहसास छोड़ के जा रहा हो। वो जा तो रहा है पर उसकी खामोशी भी यादों में गूंजेगी, रह रह के उसे मेरी याद दिलाएगी। ये जज्बात जो आज माइक तक आया है और ये दर्द जो ऑन एयर है। मैं हूँ सुब्रत और आप सुन रहे हैं दर्द ऑन एयर।